मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट अपडेट्स पाने। शालिनी में आपका स्वागत है। आज हम पॉपकॉर्न बनाएंगे। पॉपकॉर्न आज हम थिएटर स्टाइल पॉपकॉर्न बनाएंगे। दो फ्लेवर्स के बनाएंगे, एक हम बटर पॉपकॉर्न बनाएंगे, एक हम कैरामल पॉपकॉर्न बनाएंगे। दोनों ही पॉपकॉर्न बच्चों को बड़ों को सभी बहुत पसंद आते हैं और बहुत ही टेस्टी बनते हैं। कैसे हम इसको घर में बना सकते हैं और इसे बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है, आइए देखते हैं। पॉपकॉर्न बनाने के लिए हमें चाहिए मक्खी, कंडेंस्ड मिल्क, मीठा सोडा, ब्राउन शुगर, हल्दी, नमक और अमूल बटर। आइए बनाना शुरू करते हैं हम अपने पॉपकॉर्न्स। ये हमने मकई ली है, ये मकई का पैकेट है। बड़ी आसानी से बाज़ार में जो है ये मक्खी का पैकेट मिल जाता है। खुली मकई भी मिल जाती है, पैकेट में बंद भी मिल जाती है। ये मैंने डी मार्ट से ली है, आप भी डी मार्ट से ले सकते हैं। तो कोई भी राशन की दुकान से आपको जो है ये मकई मिल जाएगी। लूज़ भी मिल जाती है, पैकेट में बंद भी मिल जाती है। तो हम बनाना शुरू करते हैं। हम आज बनाएंगे पॉपकॉर्न्स बिल्कुल थिएटर स्टाइल से। बहुत ही टेस्टी बनेंगे, बहुत ही जल्दी बनेंगे। इसे हम आज बनाएंगे भी कढ़ाई में बड़ी आसानी से। हमें इसको बनाने के लिए कोई भी इलेक्ट्रॉनिक चीज़ की ज़रूरत नहीं है। बड़ी आसानी से इसे हम बनाकर आज रेडी करेंगे। तो सबसे पहले हम नीचे से अपने गैस को ऑन कर देंगे और कढ़ाई को थोड़ा सा हल्का गर्म होने देंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा इसको गर्म होने देंगे। अमूल बटर में इसको बनाएंगे। अब देख सकते हैं बटर हमारा मेल्ट होना शुरू हो गया है। इसमें हम अपनी मकई डाल देंगे, तकरीबन आधी कटोरी, और इसको हिला लेंगे इस तरह से। बहुत कम या बहुत ज़्यादा हमें इसमें नहीं डालना है, और बहुत कम भी डालेंगे तो ये हमारी मकई जो है जलने लगेगी। ये डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे नमक, तकरीबन आधा चम्मच, हल्दी पाउडर डालेंगे चुटकी भर, यानी कि 1/3 स्पून, और इन सब चीज़ों को मिक्स कर लेंगे इस तरह से। इसको ढक देंगे और लो मीडियम फ्लेम में हम इसको जो है बनाएंगे। अब हम क्या करेंगे कि ये जो ढक्कन हमने लिड लगाई है ऊपर से, इसको थोड़ा सा इस तरह से खोल देंगे ताकि इसमें थोड़ी सी हवा चले जाए। इस तरह से बिल्कुल ज़रा सा खोलेंगे, ज़्यादा नहीं खोलेंगे। इसके बीच में एक बार इस तरह से हिलाते रहेंगे, ढक्कन को लगे रहने देंगे, हल्का सा इसको इसी तरह से बीच में से ही हिला देंगे और इसी तरह से इसकी लिड को वापस रख देंगे जब तक ये थोड़े पॉपअप नहीं होने शुरू हो जाते हैं। ये देखिए पॉपअप होने शुरू हो गए हैं। आप देख सकते हैं इसमें एक पॉपअप हो गया है। अभी धीरे धीरे बाकी सब पॉपअप हो जाएंगे। थोड़ा सा फ्लेम को हल्का सा आप हाई कर दें, फिर इसको दोबारा लो कर देंगे। देखिए किस तरह से ये बड़ी आसानी से हमारे पॉपअप हो रहे हैं सारे पॉपकॉर्न। इस स्टेज में हम इसको थोड़ा सा और कवर कर देंगे और बिल्कुल हल्का सा खुला रहने देंगे, नहीं तो हमारे जो पॉपकॉर्न है बाहर निकलने लगेंगे। आप चाहें तो इसको पूरा ढक भी सकते हैं। इस तरह से हमारे पॉपकॉर्न झटपट से पॉपअप हो गए हैं और कुछ एक दो मिनट में ही किस तरह से ये कढ़ाई जो है हमारी पॉपकॉर्न से भर गई है। कितनी जल्दी ये पॉपकॉर्न बनकर तैयार हो गए हैं। हमें कुछ भी करने की ज़्यादा इसमें ज़रूरत नहीं पड़ी है। हमें कोई मूवी देखनी हो, हम ये फटाफट बनाकर रेडी कर सकते हैं। घर में कोई आ जाए, जल्दी से इसको बनाएं और मज़े से इसको अपने गेस्ट के साथ शेयर करें, खाएं, और साथ साथ पिक्चर देख सकते हैं। आप कोई भी मूवी देखते देखते आप इसको खाएं तो आपको बहुत ही मज़ा आएगा। बहुत ही टेस्टी बनते हैं ये पॉपकॉर्न और बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। इस स्टेज पे जब ये इस तरह से भर जाए तो आप एक बार इसमें अपना स्पैचुला डाल सकते हैं और इसको हिला सकते हैं। ये देखिए, ताकि जो रह गए हैं वो भी फूट जाएं, अच्छे से हिल जाएं। एक बार हमने इसको हिलाना है और इसको इसी तरह से ढक देना है ताकि दोबारा से जो नहीं फूटे हैं वो भी पॉपअप हो जाएं। जब ये पॉपअप होने बंद हो जाए तो आप समझ जाएं कि पॉपकॉर्न हमारे जो है बनकर रेडी हो चुके हैं। आप इसको थोड़े मीडियम लो फ्लेम में बनाएंगे तो पॉपकॉर्न आपके बिल्कुल जलेंगे नहीं। अगर आप तेज़ फ्लेम में इसको बनाएंगे तो आपको जो पॉपकॉर्न हैं वो जलने का काफ़ी चांस होते हैं, और जो मसाला हमने इसमें नमक हल्दी डाली होती है वो भी जल जाती है, जिसके कारण हमारे पॉपकॉर्न जो है उसके ऊपर सारा काला काला मसाला लग जाता है, बिल्कुल सही नहीं लगते हैं। ये हमने जो बनाए हैं बिल्कुल रेडी हो गए हैं बनकर। गैस को बंद कर देते हैं स्टेज पे और पॉपकॉर्न अपने सर्व करने के लिए निकाल लेते हैं बटर। अब शुरू करते हैं हम अपने अगले पॉपकॉर्न बनाने, यानी कि कैरामल पॉपकॉर्न बनाने। इसके लिए हमने फिर से वही कढ़ाई ली है। इसमें हम डाल लेंगे बटर हम डालेंगे तकरीबन 1 बड़ा चम्मच, और इसको मेल्ट होने देंगे। जैसे हमने पहले मेल्ट होने दिया था इसी तरह से इसको मेल्ट होने देंगे।
इसमें डाल लेंगे पॉपकॉर्न यानी कि मक्खी, जिससे पॉपकॉर्न बनता है। तकरीबन 2 बड़े चम्मच इसको हिला लेंगे। और इसी तरह से इसको ढक देंगे, पूरा नहीं ढकेंगे, थोड़ी सी जगह छोड़ते हुए हमने इसमें बिल्कुल भी नमक नहीं डालना है। इसी तरह से हमने इसको ढक देना है, थोड़ी सी जगह छोड़ते हुए, ताकि इसके अंदर स्टीम ना बने और इसी तरह से जो है हमारे पॉपअप जल्दी हो जाए। हमने ओपन रखना है इसको आगे से, ताकि थोड़ी सी हवा जो है इसमें से जानी चाहिए, ताकि हमारे पॉपकॉर्न जो है आसानी से पॉपअप हो सके। तो आप देखेंगे अभी हमारे पॉपकॉर्न जो है पॉपअप होने लगेंगे। एक बार इसको स्पैचुला अंदर डालकर इस तरह से हिला देते हैं। बटर जो है इतना होना चाहिए कि अच्छे से हमारा जो बटर है सारे मक्खी पे लग जाए, ताकि बहुत कम बटर होगा तो ये जलने लगेगा। ये देखिए पॉपअप होना शुरू हो गया, कितनी जल्दी ये पॉपअप होने शुरू हो गए हैं। इसमें हमने बिल्कुल भी जो है नमक नहीं डाला है, ना ही हमने इसमें हल्दी पाउडर डालना है। हमने इसी तरह से इसको बनाने हैं। बटर में भी थोड़ा सा नमक होता है। अब देखिए किस तरह से ये पॉपअप हो रहे हैं, इसी तरह से ये पॉपअप फटाफट होते रहेंगे। ये देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं, बहुत ही बढ़िया लग रहे हैं। ये देखिए कितनी फटाफट ये बन रहे हैं। घर में इतनी आसानी से जब इतनी फटाफट बनने लगते हैं पॉपकॉर्न्स, तो हमें बाजार से लेने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। घर में हम कितनी साफ़ सफाई से, कितने अच्छे तरीके से बिल्कुल अच्छा ऑयल या बटर यूज़ कर हम इसे बना सकते हैं। कोशिश करें हर चीज़ को घर में बनाने की कोशिश करें, बाजार से लेकर खाने की जो है हमें अवॉइड करना चाहिए। जैसे मैंने पहले हिलाया था, एक बार स्पेशल अंदर डालकर इसको हिला लेते हैं। ये देखिए आपको अब हमारे पॉपअप होने जो हैं ये हल्के हुए हैं, मतलब कि ऑलमोस्ट सारे पॉपअप हो चुके हुए हैं। इस स्टेज पे हमें गैस बंद कर देनी चाहिए, नहीं तो नीचे के जो हमारे पॉपकॉर्न होंगे वो जलने लगेंगे, मसाला जलने लगेगा। हमारे पॉपकॉर्न बन चुके हैं, गैस को बंद कर देते हैं और पॉपकॉर्न्स को निकाल लेते हैं। ये देखिए कितने बढ़िया पॉपकॉर्न बनकर तैयार हुए हैं। इसे अब हम निकाल लेंगे। कढ़ाई को हमने दोबारा रख दिया गैस पे। इसमें अब हम जो है थोड़ा सा बटर और डालेंगे। अब हम बना रहे हैं कैरेमल पॉपकॉर्न्स। कैरेमल पॉपकॉर्न बनाने के लिए इसमें थोड़ा सा बटर डाल देंगे, 1 बड़ा चम्मच। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे ब्राउन शुगर। ये ब्राउन शुगर है, आधी कटोरी ब्राउन शुगर की। कैरेमल पॉपकॉर्न बनाने के लिए ब्राउन शुगर यूज़ की जाती है। इसको इस तरह मिक्स कर देंगे। आप पाउडर शुगर लेना चाहते हैं पाउडर ले सकते हैं, क्यूब्स हैं आप क्यूब ले सकते हैं, जो आपके घर में अवेलेबल हो आप वो ले सकते हैं। अगर आपके पास ब्राउन शुगर नहीं है तो आप दूसरी शुगर भी ले सकते हैं। गैस को हल्का कर लेंगे और हल्की गैस में इस तरह से इसको दबाएंगे तो सारे शुगर जो है वो टूटने लगेगी, मेल्ट होने लगेगी। इस तरह से देखिए इसमें बटर जो है थोड़ा सा कम है, थोड़ा सा बटर हम इसमें और डालेंगे। गैस को हल्का रखते हुए इसे हिला लेंगे और इसके अंदर अब हम डालेंगे कंडेंस्ड मिल्क। नेस्ले का हमने कंडेंस मिल्क लिया है, ये इसमें डाल देते हैं। तकरीबन 2 चम्मच भरकर हम इसमें कंडेंस मिल्क डालेंगे। तो 2 चम्मच भरकर हमने डाल दिए। इसको अब हम हिला लेंगे, गैस को बिल्कुल हल्का रखेंगे। इस स्टेज पे गैस को बंद कर देते हैं और इसमें डाल देते हैं बिल्कुल जस्ट टच करने के लिए बिल्कुल हल्का सा मीठा सोडा। इसको एक बार फिर से हिला लेंगे और जितने हमारे पॉपकॉर्न हैं जो हमने बनाए थे इसमें डालेंगे अब हम। पर इसको डालने से पहले हम इसमें डाल देंगे 1 पिंच नमक की। ये इस तरह से 1 पिंच नमक की डालेंगे सिर्फ। एक बार और इसको हिला लेंगे और सारे पॉपकॉर्न जो है इसमें जल्दी से मिला देंगे। ये पॉपकॉर्न्स को अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है ताकि सारे जो हैं ये अच्छे से कोट हो जाए इस पे। ध्यान रहे गैस को हमने स्विच ऑफ कर देना है नीचे से। बटर पेपर को हमने फैला लिया है, किसी भी स्लैब के ऊपर किसी भी सरफेस पे फैला सकते हैं और इस तरह से कैरेमल जो हमने बनाया है स्प्रेड करा है वो इसके ऊपर डाल देते हैं।
हमने खुला खुला जल्दी से जो है इसमें डाल देने पॉपकॉर्न्स। और इसको अच्छे से स्प्रेड कर देना। आप देख सकते हैं कितने सुंदर तरीके से इसके ऊपर जो है कैरमल लग गया है। ये थोड़ा सा हल्का सूखने लगेगा, आप चाहें तो थोड़ा सा फैन खोल सकते हैं ताकि ये जल्दी से ड्राई हो। बहुत ही बढ़िया हमारे दोनों पॉपकॉर्न, ये कैरमल पॉपकॉर्न और ये बटर पॉपकॉर्न बनकर रेडी हैं। आप इसे बच्चों को, बड़ों को, गेस्ट को अपने घर में ज़रूर खिलाएं, सबको बहुत ही अच्छे लगेंगे। आप मेरी रेसिपी से ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो आप ज़रूर लाइक करिए, खूब शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि वो भी देख सकें इसकी रेसिपी। लाइक करिए, कमेंट करिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।